आज हम लोग जा रहे हैं अपनी गाड़ी के फिर से साउंड प्रॉब्लम को दिखवाने के लिए, जो बहुत दिन से एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। तो चलिए चलते हैं और अभी आपको दिखाता हूँ। टोटल गाड़ी मेरी 793 किलोमीटर्स ड्रिवन है। सर्विस ड्यू इंडिकेटर आ रहा है, इसकी प्रॉब्लम बताना है उनको। और एवरेज अपना रनिंग की तो 47.4 का एवरेज और रेंज 130, तो टोटल 793। चलिए चलते हैं होंडा शोरूम। चलिए आपसे सीधे मिलता हूँ मैं होंडा शोरूम में, ठीक है। तो चलिए जब तक के लिए वीडियो को करते हैं पॉज और फिर मिलते हैं आप सीधे होंडा शोरूम में। अपने होंडा शोरूम का काम कंप्लीट हो चुका है, डन हो चुका है। और अब अपन लोग अपन लोग जा रहे हैं घर की तरफ और घर चलते हैं और फिर आपसे मिलते हैं और आपको बताता हूँ कि क्या प्रोसीजर हुआ है, क्या उन्होंने किया है, क्या नहीं किया है और कहाँ प्रॉब्लम आ रही थी। चलिए आपसे सीधे घर में मिलता हूँ। हेलो एवरीवन। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि दरअसल प्रॉब्लम क्या थी गाड़ी में और वो साउंड की जो प्रॉब्लम थी वो क्यों आ रही थी। और अगर आपने मेरी साउंड वाली वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड कर दूँगा। आप पहले वो देख लीजिएगा कि किस प्रकार की साउंड आ रही थी। आपको फिर ऑटोमेटिकली अंदाज़ा लग जाएगा कि मैं किस साउंड की बात कर रहा था। जो एक रैटलिंग टाइप की साउंड आ रही थी अपनी मेरी स्कूटी को ड्राइव करते वक्त, तो उसका मैंने साउंड रिकॉर्ड किया था और मैंने आपको उसमें शो किया था। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि दरअसल साउंड किस साइड से आ रही थी, किस तरफ से आ रही थी और क्यों आ रही थी, किस रीज़न की वजह से आ रही थी। और आपको बता दूँ कि मैंने वहाँ पे वीडियो क्यों नहीं बनाई, क्योंकि वहाँ पे वीडियो बनाना स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है। इस वजह से मैंने वहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड नहीं किया। इस वजह से मैं डायरेक्ट घर आके आपको इसका सॉल्यूशन बता रहा हूँ कि आपको अपनी गाड़ी में क्या करवाना है। अगर आपकी गाड़ी से रैटलिंग साउंड टाइप की साउंड या फिर अजीब सी साउंड आपको अपनी गाड़ी पे फील हो रही हो, कुछ भी नहीं करवाना है आपको। जैसे कि मुझे डाउट था कि जो मेरी गाड़ी का ये वाला हिस्सा था, तो ये वाला हिस्सा वाइब्रेशन की वजह से इस हिस्से को खोला गया था और इसमें रेत मार्क पेपर से घिसाई की गई थी, जिसकी वजह से जो साउंड की वाइब्रेशन की दिक्कत है वो थोड़ी सी कम हो गई थी। तो मुझे लग रहा था कि साउंड जो है यहीं से आ रही, इस एरिया के अंदर से, बट ऐसा नहीं था। साउंड अपनी आ रही थी डबल स्टैंड से, यानी कि मेन स्टैंड है, सेंटर स्टैंड से अपनी साउंड आ रही थी। सेंटर स्टैंड का जो था वॉशर वो दरअसल ढीला था या फिर वो गिर चुका था, जिस वजह से इस सेंटर स्टैंड की आवाज़ आती थी। नॉर्मल हमारी गाड़ी अगर प्लेन रोड में चलती है तो साउंड नहीं आएगी, लेकिन अगर आप जैसे ही पिकअप करते हैं, इंजन रेव करता है, इंजन में वाइब्रेशंस पैदा होते हैं, तो ये पार्ट जो है ये मूव करने लग जाता है, जिसकी वजह से आपको साउंड की इशू आती है। इसमें आपको साउंड सुनने को मिलती है और ये अजीब से वाइब्रेट करने लग जाता है, ठीक है ना। तो इस वाले पार्ट का अपना वॉशर जो था वो ढीला था। तो उन्होंने क्या किया, इस मेन स्टैंड को पूरा निकाल के उन्होंने प्रॉपर तरीके ग्रीसिंग और ऑयलिंग किया। उसके बाद उन्होंने फिर सेंटर स्टैंड को प्रॉपरली कस के और वॉशर वगैरह नया उन्होंने फिटअप किया और लगाने के बाद मेरी गाड़ी में से जो साउंड की दिक्कत है वो पूरी चली गई है। और जब मैं गाड़ी को घर चला के आ रहा था तो मुझे कोई भी साउंड की इशू नहीं आ रही थी गाड़ी में अपने, कि मुझे कोई साउंड आ रही हो। और सेकंड चीज़, अगर आप गाड़ी को घर लेके आ रहे हैं तो आपको तुरंत अंदाज़ा नहीं लगेगा कि आपकी गाड़ी से साउंड की प्रॉब्लम गई है कि नहीं गई है। आप उसको एक दिन रेस्ट देना पड़ता है आपको गाड़ी को, और फिर अगले दिन आप मॉर्निंग में या तो कोई क्वाइट प्लेस में, अगर आप चाहें तो मॉर्निंग में चलाइए या चाहे आप नाइट में चलाइए, तो उसमें क्या रहता है ना कि आपको साउंड का प्रॉपर पता चलता है कि अब आपकी गाड़ी से जो है साउंड आ रही है कि नहीं आ रही है। क्योंकि मेरे साथ ऐसा होता है, जब मैं मॉर्निंग में गाड़ी को चलाता था तो साउंड की बहुत मतलब साउंड एकदम इंक्रीज्ड मुझे मिलती थी, लेकिन जब मैं गाड़ी को कंटिन्यू ड्राइव कर लिया, गाड़ी हीटअप हो गई, उसके बाद फिर साउंड चली जाया करती थी, मतलब साउंड नहीं आया करती, लेकिन आती थी, लेकिन कम आती थी। तो कल मैं अपनी गाड़ी को फिर से ड्राइव करूँगा और फिर मैं देखूँगा कि मेरी गाड़ी से जो साउंड की इशू है वो गई है कि नहीं गई है। तो मेन प्रॉब्लम कहाँ थी अपनी, जो मेरा सेंटर स्टैंड है उसमें से कोई वॉशर जो था वो गिर गया था या फिर ढीला हो गया था। तो उन्होंने पूरे मेन स्टैंड को निकाल के प्रॉपर ग्रीसिंग और ऑयलिंग की, उसके बाद फिर उन्होंने सेंटर स्टैंड को प्रॉपर तरीके से वॉशर वगैरह से कस के और फिर जो मेरी साउंड की दिक्कत है वो चली गई है। और जो मैं इनको बता रहा था आपको
कि मेरी गाड़ी में जो सर्विस जो इंडिकेटर है तो वो यहाँ पास में शो हो रहा था, लेकिन अब शो नहीं हो रहा है। दरअसल मैंने उनको बताया नहीं था, उन्होंने ऑटोमेटिकली ही ये देख के उन्होंने ये हटा दिया था। और आपको हटाने का हटाते कैसे वो तो आपको ऑलरेडी पता ही है कि इसको हटाया कैसे जाता है। मेरी वीडियोस देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि इसको कैसे हटाना है। तो उन्होंने हटा दी। दरअसल इसके बारे में मैंने सर्च किया था, वो 750 किलोमीटर से ये कंप्यूटराइज्ड गाड़ी है, तो 750 किलोमीटर्स में आप ऑटोमेटिक आपको सर्विस ड्यू रिमाइंडर वो प्रोवाइड करवाती है कि आपकी सर्विस, आपकी गाड़ी जो है सर्विसिंग में जानी है। लेकिन मेरी गाड़ी पहले ही सर्विस हो चुकी है, तो उसको उस चीज़ की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको कि अगर आपकी गाड़ी में सर्विस ड्यू इंडिकेटर आ रहा है लेकिन आपने गाड़ी अपनी 200 किलोमीटर पहले ही सर्विस करवाई है, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप उसको बिल्कुल हटा सकते हैं। वो कंप्यूटर की तरह, कंप्यूटर जनरेटेड कह सकते हैं, वो आया है आपके पास मैसेज कि आपको 750 किलोमीटर पर आपको अपनी गाड़ी को सर्विस करवाना है। तो उसमें कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, सिंपल से आप उसको हटा सकते हैं और अपनी गाड़ी गुड टू गो है। उसके बाद फिर अपने ऑटोमेटिकली वो आई थिंक 2500 किलोमीटर्स पे आता है वो, 1500 किलोमीटर। अब जब नेक्स्ट आएगा आपको पता चल ही जाएगा। तो ये था दरअसल प्रॉब्लम कि मेरी गाड़ी से जो है साउंड क्यों आ रही थी। तो अब आपको पता लग चुका है कि मेरी गाड़ी से साउंड क्यों आ रही थी। तो प्लीज़ मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, लव यू ऑल गाइस।